गाइस देखो मुझे क्या मिला है, एक हिरन। कैसे हो हिरन भाई? हिरन भाई, एक राज की बात बतानी है आपको, इधर सुनो। बहजान का नाम सुनते ही भग गया। सारे बंदर तो इंसान बन गए और मुझे तो बंदर का बंदर ही छोड़ गए। क्या लोग कमेंट्स करते हैं कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, पर इंसानों तुम क्या जानो चैन की नींद। तुम्हारी बस आप लोग लाइक और फॉलो कर दो, वरना सच में दिल से बुरा लगता है यार। प्लीज कर दो लाइक।